दोस्तों, क्या आप जानते हो इतने वजन के साथ और इतने हाई स्पीड के साथ लैंड करने के बावजूद हवाई जहाज़ के टायर क्यों नहीं फटते? मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, हवाई जहाज़ के टायर को बनाने के लिए रबड़ के साथ एल्यूमिनियम और स्टील को मिक्स किया जाता है और इसमें ट्रक के टायर के मुकाबले 6 गुना ज़्यादा प्रेशर से हवा भरी जाती है ताकि ये ज़्यादा लोड लेने को सहन कर सके। साथ ही इसमें नॉर्मल हवा के बदले नाइट्रोजन हवा भरी जाती है और इसीलिए दोस्तों हवाई जहाज़ के टायर जो है वो कभी फटते नहीं हैं। तो क्या आपको पहले ये पता था? अगर नहीं तो कमेंट्स करके बताना और ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।